अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है एहसान और आप देख रहे हैं अनबॉक्सिंग रूम। दोस्तों आज हमारी पीसी बिल्ड की जो सीरीज़ थी उसकी तीसरी वीडियो है, बल्कि चौथी वीडियो है और बजट के लिहाज से तीसरी वीडियो है, जिसको हम तीसरी वीडियो ही कंसीडर करेंगे। तो आज की जो है वीडियो में हमने बजट सेलेक्ट किया 30,000 का। और अगर आपको हमारे पीसी बिल्ड की जो सीरीज़ के पिछली 3 वीडियो थी, अगर आपको वो नहीं मिली तो ऊपर आई कार्ड में भी मिल जाएगी और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक्स भी होगी, आप वहाँ से वो भी जाके देख सकते हैं अगर आपका बजट इससे आगे पीछे है। और अगर आपका बजट 30,000 ही है तो ये वीडियो बिल्कुल आपके लिए ही है। जी, तो 30,000 की बजट की बात करूं तो ये ज़्यादातर पाकिस्तानी 30,000 पे तब जाते हैं जब वो इससे पहले गेमिंग पीसी बनवा चुके होते हैं, यानी कि 20,000 का पीसी बनवा चुके होते हैं। उसमें वो मोस्टली i5 थर्ड जनरेशन और 750 Ti जो कि पाकिस्तान का कौमी कार्ड माना जाता है उसको यूज़ करते हैं। बट हमने अपग्रेड करना है, यानी कि 30,000 का पीसी बिल्ड करना है। तो इंशाल्लाह आज का जो बिल्ड होने वाला है उसमें आपने 1080p गेमिंग भी कर सकेंगे, हाई टू अल्ट्रा सेटिंग पे हर गेम भी चला सकेंगे, लेटेस्ट हो या पुरानी हो, जो भी गेम हो आपने हाई टू अल्ट्रा चलेगी आपके पास इंशाल्लाह। और साथ साथ में जो वीडियो एडिटिंग या वीडियो रेंडरिंग का जो भी प्रोडक्शन वाला काम होगा काफ़ी इजीली आप कर पाएंगे। तो आज का पीसी बिल्ड खास तौर पर उन भाइयों और बहनों के लिए होगा जो कि या तो स्ट्रीमिंग स्टार्ट कर रहे हैं या तो ऑनलाइन कोई काम करते हैं, वीडियो एडिटिंग हैवी टास्क जिस तरह होते हैं, या उसके अलावा किसी किस्म का भी हैवी टास्क करते हैं, गेमों का शौक रखते हैं। हमने सिर्फ गेमें खेलनी है तो वो तो 10,000 रुपये की में हो जाएगी। लेकिन आज का CPU खास तौर पर थोड़े हैवी टास्क के लिए डिज़ाइन किया गया है। और दूसरी बात ये कि इंशाल्लाह जो हमारी पीसी बिल्ड की सीरीज़ है वो चलती रहेगी। उसके साथ हमने जो ब्लॉगर का हमने बनाया है, अपना पेज बनाया है, वो भी आप विजिट कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में। काफ़ी अच्छे ब्लॉग्स उसमें आ रहे हैं, सिर्फ पीसी बिल्ड से रिलेटेड नहीं है, उसमें डिफरेंट किस्म के डॉलर्स में जो बंदा मतलब $100 का पीसी बिल्ड, $200 का, और इसके अलावा स्ट्रीमिंग पीसी, टॉप पीसी बिल्ड्स, हर किस्म के आपको उधर कंटेंट मिल जाएगा। तो उसकी लिंक जो होगी आपको इंशाल्लाह डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहां से वो भी जाके विजिट कर सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जो 30,000 के बजट में रहते हैं, हमने जो पीसी बिल्ड स्टार्ट करना है वो हमने प्री बिल्ड पीसी से स्टार्ट करना है, यानी कि हमारा जो बजट है 30,000, उसमें से 15,000 का हमने पीसी लेना है ग्राफिक कार्ड को छोड़कर, और जो रिमेनिंग 15,000 होगी उसमें हमने ग्राफिक कार्ड लेना है। तो 15,000 में प्री बिल्ड पीसी की मैं आपको सजेशन दूंगा कि आप मोस्टली कॉमनली दोनों प्राइसिंग सेम होती है, अगर आप कस्टम भी बनाए या जो प्री बिल्ड होते हैं वो भी बनाएं, बट प्री बिल्ड में आपको डिस्काउंट अच्छा मिल जाता है कस्टम के लिहाज से। तो प्री बिल्ड जो होगा वो 15,000 रुपये में उसको आपको मिल जाएगा Core i5 थर्ड जनरेशन, मॉडल सुन ले 3470, 3570 या फिर 3570K। ये तीन जो मॉडल है i5 थर्ड जनरेशन के, तीनों थर्ड जनरेशन है। बूस्ट वगैरह आपने देख लेनी है, बट आपको अगर K 3570K मिल रहा 15,000 में बेस्ट हो जाएगा, वरना 3470, 3570 दोनों अच्छे हैं। उसके बाद बात की जाए रैम की, तो रैम के केस में आपको 8 GB की रैम 1600 मेगाहर्ट्ज़ की, और साथ में फिर हार्ड डिस्क के केस में आपको 500 GB की हार्ड डिस्क। PSU जो है आपको मिल जाएगी 6 पिन वाली, जो पावर कनेक्टर होता है वो मिल जाएगा, और साथ में आपको बेसिक जो मदरबोर्ड होता है आपको ग्रीन वाला H61 वो मिल जाएगा। बेसिक नहीं है तो अच्छा है, मतलब बेसिक लेवल में थोड़ा अच्छा है H61 और H81, बट 15,000 में जो प्री बिल्ड पीसी होता है उसमें आपको H61 मिल जाता है। और ऑप्टीप्लेक्स की जो सीरीज़ का लेटेस्ट वर्जन होता है, लेटेस्ट जो केस आई होती है वो आपको मिल जाती है। तो 15,000 में फुल पीसी आपको मिल जाता है रनिंग कंडीशन में, विंडो वगैरह इंस्टॉल होती है। तो आपने जो 15,000 का ये सारा CPU ले लेना है, और इसके बाद अलग से बाय कर लेना है ग्राफिक कार्ड। बट ग्राफिक कार्ड अगर आप सेकंड हैंड यूज़ करते हैं तो ग्राफिक कार्ड है कौन सा वो पहले मैं बता दूं। AMD की तरफ से आने वाला RX 570 ग्राफिक कार्ड है। इसकी VRAM 4GB रैम है और काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस दे रहा है। अभी जो 2020 में काफ़ी ज़्यादा लोग इसको बाय कर रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा लोग यूज़ भी कर रहे हैं, और काफ़ी ज़्यादा लोग इसको सेल भी कर रहे हैं। तो मैं आपको ये रिकमेंड करूँगा, अगर आप सेकंड हैंड बाय कर रहे हैं तो माइनिंग जो ग्राफिक कार्ड होता है वो ना लें। अगर आपको नहीं पता माइनिंग होता क्या है तो थोड़ा शॉर्ट करके बता देता हूँ। माइनिंग वो होता है जो ओपन एयर में लोग यूज़ करते हैं, एक ही मतलब 24/7 जो ग्राफिक कार्ड यूज़ होते हैं माइनिंग के लिए, ग्राफिक कार्ड 24/7 यूज़ के होते हैं। वो काफ़ी ज़्यादा मतलब दिनों तक चलते रहते हैं। हीट अप का इश्यू होता है, उनका फ़ैन ख़राब हो जाते हैं। तो कोशिश करें कि सेकंड हैंड जो लेना हो आपने ग्राफिक कार्ड, तो उसमें माइनिंग का इशू ना हो। और सेकंड बात ये कि आपने देख लेना है ग्राफिक कार्ड चला लेना है, कभी कभी वो रिफर्बिश हुआ होता है, तो आपने देख लेना है 15,000 रुपये में आपको न्यू मिल जाता है। और सेकंड हैंड अगर लेने जाए तो 12-13,000 रुपये में अच्छा वाला RX 570 मिल जाता है। OLX की जो लिंक्स होगी वो आपको नीचे मैं दे दूंगा। उसके अलावा अमेजोन की लिंक जो होती है वो मेरे इंडियन जो व्यूअर्स देखते हैं या बाहर से US वगैरह के जो व्यूअर्स देखते हैं उनके लिए होती है। पाकिस्तान में अमेजोन अवेलेबल नहीं है, पाकिस्तान में अमेजोन नहीं चल सकता। और दूसरी बात है, मेरी रिसेंट जो बिल्ड्स थे उन पे भाई 10,000 में कह रहे थे कि भाई 10,000 में आप GTX 1650 सुपर क्यों नहीं यूज़ किया। तो मेरे भाई जो 1650 सुपर है उसकी जो इंडिविजुअली प्राइस देखी जाए तो
आई थिंक 25,000 प्लस से, या मतलब बहुत महंगा बनता है। तो हमने 10,000 रुपये में रहते हुए पीसी बिल्ड किया था। हमने बेस्ट पीसी नहीं बनाया था, बल्कि हमने 10,000 का पीसी बनाया था। उसके अलावा मैं आपको और कोई भी इस तरह की सजेशन नहीं है, आपने देख लेना कि पावर सप्लाई का खास तौर पे ख्याल रखना है कि पावर सप्लाई में कनेक्टर होना चाहिए, पावर कनेक्टर, वरना फिर आपको जो आगे एक्सटेंशन लगानी पड़ती है उससे ग्राफिक कार्ड को फुल पावर नहीं मिलती। तो प्री बिल्ड पीसी लेने से पहले दो चीज़ें देखनी है, एक तो मदरबोर्ड पुराना नहीं होना चाहिए, वरना फिर मदरबोर्ड में जो है ग्राफिक कार्ड नहीं चलेगा। मदरबोर्ड का मॉडल देखना है H61 ही होना चाहिए। और उसके अलावा फिर आपने देखना है कि पावर सप्लाई में आपके ग्राफिक कार्ड को पावर देने के लिए अलग सी पिन है या नहीं। अगर नहीं है, अगर आपको शॉपकीपर कह रहे हैं कि भाई ये कनेक्टर लगा लो, तो कनेक्टर नहीं लगाना, उसको कहना कि भैया मुझे पावर सप्लाई वो वाली दो जिसके अंदर से हमें पावर मिल सके, और 500 वॉट्स की पावर सप्लाई भी आपको लेनी चाहिए। एट द एंड में ये कहना चाहूँगा, अगर आपको 30,000 का पीसी बिल्ड चाहिए था तो ये आपको मिल गया है। अभी आपने एक काम करना है, वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। मैं इंशाल्लाह आपसे मिलूंगा अगली वीडियो में, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।